गुड मॉर्निंग क्लास 12 बेटा, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस चैप्टर नंबर 9 ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स, एक्सेस डिमांड एंड डेफिशिएंट डिमांड। इन दिस चैप्टर वी आर डिस्कस अबाउट द प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू एक्सेस डिमांड एंड डेफिशिएंट डिमांड। व्हाट काइंड ऑफ प्रॉब्लम वी आर गोइंग टू फेस ड्यूरिंग द सिचुएशन ऑफ एक्सेस डिमांड, व्हाट काइंड ऑफ प्रॉब्लम वी आर गोइंग टू फेस ड्यूरिंग द सिचुएशन ऑफ डेफिशिएंट डिमांड, दैट थिंग वी डिस्कस इन दिस चैप्टर इन ब्रीफ। बट before discussing the problems, we are going to discuss first some basic terms which are related to this chapter. Fine? So, first term is full employment equilibrium. Full employment equilibrium. The first term is full employment equilibrium. Equilibrium is what? In the last previous chapter, we were discussed about the situation of economic equilibrium. And economic equilibrium situation arises when AD is exactly equals to AS. Means when aggregate demand is exactly equals to aggregate supply. That situation is known as economic equilibrium situation. Fine? So here we discuss about the equilibrium. Which kind of equilibrium? Full employment equilibrium. And full employment equilibrium situation we already discussed in the previous chapter also. So AD is equals to AS. In full employment equilibrium is when all resources are fully utilized. Full employment equilibrium means क्या होता है? जब हमारा जो supply है वो AD के बराबर है तो सही, लेकिन उसके लिए उसने अपने पास जितने भी resources है available थे producers के पास, उन producers ने अपने सारे resources क्या कर लिए? Fully and efficiently utilized. तो that is the situation of full employment equilibrium की AD is equals to AS. But when AD is equals to AS, at that time all the resources are fully and efficiently utilized by the producer. So in that situation, if in future demand rise, aggregate demand rise, producers are not able to increase their supply. Producers are not able to increase their supply. Why? Because in that situation, they don't have resources for increasing the supply of the commodity. Fine? Phir, next term is about underemployment equilibrium. Underemployment equilibrium. Producers are not able to use their all resources. Producers ke jo resources uske paas available hai for the production purpose, that all are not fully utilized. Let's suppose producer has 10 machines and 100 laborers, but because of lack of aggregate demand, only 5 machines are in use, only 50 laborers are in use. It means half resources are used and half resources are remains unutilized. So in this situation, what will happen? If in future aggregate demand arise, अगर हमारा आगे चल के aggregate demand बढ़ता है,
तो इन दैट सिचुएशन प्रोड्यूसर्स आर एबल टू इंक्रीज देयर एग्रीगेट सप्लाई ऑल्सो बिकॉज दे हैव रिसोर्सेज विच आर स्टिल अनयूटिलाइज, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज अभी भी है कौन से जो अभी तक अनयूटिलाइज यानी यूज में नहीं आए हैं. फाइन, तो इसको हम एक तरीके से डिफ्रेंसिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि वट काइंड ऑफ प्रॉब्लम या वट काइंड ऑफ सिचुएशन वी हैव टू फेस ड्यूरिंग फुल एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन एंड अंडर एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन. तो फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम एडी इज इक्वल्स टू एएस एंड ऑल रिसोर्सेस आर फुली एंड एफिशिएंटली यूटिलाइज्ड. इफ एडी राइज देन प्रोड्यूसर्स आर नॉट एबल टू इंक्रीज सप्लाई. रीजन, बिकॉज रिसोर्सेस आर ऑलरेडी फुली यूटिलाइज्ड. फाइन, अगर हमारा अंडर एम्प्लॉयमेंट है तो एडी इक्वल्स टू एएस तो है, बट ऑल रिसोर्सेस आर नॉट फुली यूटिलाइज्ड. फाइन, तो इन दैट सिचुएशन इफ एडी अराइज देन प्रोड्यूसर्स आर एबल टू इंक्रीज देयर एग्रीगेट सप्लाई अकॉर्डिंग टू एडी. वाई? बिकॉज प्रोड्यूसर्स स्टिल हैव अनयूटिलाइज्ड रिसोर्सेस. पर क्योंकि प्रोड्यूसर्स के पास अभी भी अनयूटिलाइज्ड रिसोर्सेस अवेलेबल है इसलिए इन दिस सिचुएशन एडी कैन राइज. ठीक है, बट इन दिस सिचुएशन बिकॉज ऑफ रिसोर्सेज आर नॉट अवेलेबल, तो अगर हमारा एग्रीगेट डिमांड इन फ्यूचर राइज होता है तो एएस कैन नॉट बी राइज एज पर द एग्रीगेट डिमांड. फाइन, फिर इन दो टर्म्स के अलावा हमारे पास दो टर्म्स और आ जाती है बेटा, वो कौन सी है? वॉलेंट्री एम्प्लॉयमेंट एंड इन वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट. वॉलेंट्री एम्प्लॉयमेंट मीन्स व्हाट? व्हेन people are not willing, people are willing, not willing to work at all, किसी भी
सिचुएशन ऑफ वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री व्हेन पीपल आर नॉट getting work at all या at any cost. People are willing to work but they are not getting job. People are willing to work but don't get jobs at any cost. Fine. So that is involuntary unemployment. Voluntary में आप काम करने की इच्छा ही नहीं रखते, आपको जॉब मिलती भी है तो ड्यू टू सम एनी रीजन यू आर नॉट एक्सेप्टिंग द जॉब. तो दैट इज वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट. इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट में You are willing to do the work at any cost, but you are not getting the job at any cost. So that is the situation of involuntary unemployment. Government के लिए हमारा voluntary unemployment doesn't count as a unemployed, क्योंकि आपको job मिली आपने accept नहीं करी. But involuntary unemployment में you want to do the job but you don't get the job. ठीक है, तो ये हमारे लिए अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम क्रिएट करती है. इकोनॉमी के लिए ये हमारे लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करती, बिकॉज इन दिस पीपल्स आर नॉट एक्सेप्टिंग द जॉब बाय देयर ओन विश. फाइन, इसके आगे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक हमें डिस्कस करना है दैट इज द प्रॉब्लम्स विच आर रिलेटेड टू एक्सेस डिमांड एंड डेफिशिएंट डिमांड. दैट इज दैट थिंग वी विल गोइंग इन आवर नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू क्लास. जिसमें आप काम करना चाह रहे हो, आपकी इच्छा भी है काम करने की, बट यू आर नॉट गेटिंग वर्क एट एनी कॉस्ट, आपको काम ही नहीं मिल रहा. आप काम ढूंढ भी रहे हैं, सर्च भी कर रहे हैं, काम करना भी चाहते हैं, आपके लिए कोई टर्म्स एंड कंडीशंस भी नहीं है, आप बहुत मतलब अंदर से इच्छुक हैं काम करने के लिए, बट आपको किसी भी कीमत पे जॉब मिल नहीं पा रही है, तो ये कहलाएगा हमारा इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट. और इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट ही गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट कंसिडर करती है उसे एज अ प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. Fine, voluntary unemployment is not considered as the problem of unemployment because in this unemployment people are not willing to work at all. But involuntary unemployment considered as the problem of unemployment because in this people are willing to work at any cost but they are not getting the job at any cost. Fine, फिर इसके बाद हमारी term आती बेटा वो आती है full employment and natural unemployment. Full employment and natural unemployment. Full employment and natural unemployment. Full employment means क्या होता है? It doesn't mean कि zero unemployment है, कि कोई भी unemployed नहीं है. It means कि जितने लोग काम करना चाह रहे हैं, यानी जितनी सप्लाई है लेबर की उतनी ही डिमांड भी है लेबर की. सप्लाई ऑफ लेबर एग्जैक्टली इक्वल्स टू डिमांड ऑफ लेबर. दैट सिचुएशन इज नोन एज फुल एम्प्लॉयमेंट. इट डजंट मीन देयर इज अ जीरो अनएम्प्लॉयमेंट. सिर्फ इसका क्या मतलब है कि जितने लोग हमारे यहाँ एज अ लेबर काम करने को तैयार है उतने ही लोगों की डिमांड भी है मार्केट में, यानी उतने लोगों को काम मिल भी गया, तो वो कंडीशंस, वो सिचुएशंस हमारी क्या कहलाएगी? फुल एम्प्लॉयमेंट. Now, what is natural unemployment? Natural unemployment क्या होता है? जब अचानक से मतलब due to some natural circumstances unemployment अपने आप create हो जाती है. तो natural unemployment में हमारा क्या आता है? There is always exists some degree of unemployment. हमेशा कुछ ना कुछ टाइप के unemployment हमारी economy के अंदर exist करती ही है, उसको हम natural unemployment भी कहते हैं. Because इस टाइप की unemployment जो आती है because of change in demand and supply of labors, because of change in the जॉब, बिकॉज ऑफ चेंज इन द एनवायरमेंट, बिकॉज ऑफ दैट अगर जब नेचुरल एम्प्लॉयमेंट हमारे यहाँ अकर्स होती है तो हमारा नेचुरल अनएम्प्लॉयमेंट का पार्ट कहता है. इसमें हमारा एक फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट आता है. फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है? वेन यू आर अनएम्प्लॉयड या वेन देर इज अ अनएम्प्लॉयमेंट एग्जिस्ट विद ड्यू टू चेंज इन द जॉब ऑफ डायनेमिक इकोनॉमी. अगर आपने लेट सपोज किसी दूसरी
फॉर्म में जॉब के लिए अप्लाई करा, आपको वहां जॉब मिल गई, आपको जॉब अपॉइंटमेंट लेटर, लेकिन कब मिला है? आफ्टर 2 मंथ्स का। और जहां आप ऑलरेडी काम कर रहे हैं वहां से आपने जॉब छोड़ दी है, वहां से रिजाइन कर दिया, तो वहां से आप रिजाइन कर चुके हैं, नई जगह आपने ज्वाइन करा नहीं, बिकॉज आफ्टर 2 मंथ्स यू हैव टू ज्वाइन। तो बीच के जो 2 मंथ रह गए वो क्या हो गए? अनएम्प्लॉयड, क्योंकि जहां से आप छोड़ चुके वो आपको सैलरी नहीं देगा, जहां आपको ज्वाइन करना है वहां आपने ज्वाइन करा नहीं है तो वहां से आपको सैलरी नहीं मिलेगी, तो फॉर दैट 2 और 3 मंथ्स यू बिकम अनएम्प्लॉयड। ठीक है, या कई बार ऐसा भी होता है कि किसी फर्म में नई मशीन आई है, नई मशीन पुरानी हटाना, नई लगाना, और एट दैट टाइम उतने टाइम के लिए वर्कर्स के पास काम नहीं होता है, इट टेक्स टाइम, उनको ट्रेन करना होता है, मशीन को इम्प्लीमेंट करना होता है, इट टेक्स टाइम, तो एट दैट टाइम उतने टाइम के लिए वर्कर्स आर बिकम अनएम्प्लॉयड, तो वो हमारा क्या कहलाएगा? फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट। फिर एक हमारा आता है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट के बाद स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है बेटा? इट इज द अनएम्प्लॉयमेंट दैट रिजल्ट्स फ्रॉम लॉन्ग टर्म डिक्लाइन ऑफ सर्टेन इंडस्ट्रीज। अगर हमारे यहाँ इंडस्ट्रीज बहुत लंबे समय से घटती जा रही है, तो अगर इंडस्ट्रीज घटेंगी तो उससे हमारा क्या होगा? प्रोडक्शन ऑफ लेवल डिक्रीज होगा, और प्रोडक्शन ऑफ लेवल डिक्रीज होने से मार्केट में जो डिमांड ऑफ लेबर है दैट वॉज ऑल्सो डिक्रीज। तो बिकॉज ऑफ इंक्रीज इन द नंबर, डिक्रीज इन द नंबर ऑफ इंडस्ट्रीज, इट डिक्रीज द डिमांड ऑफ लेबर ऑल्सो, and that creates unemployment in the economy. Fine? Now, अब हमारा जो next topic आएगा वो आएगा related to excess demand and deficient demand, की what kind of problem we are going to face in the situation of excess demand or deficient demand. That thing we will discuss in our next video. Thank you class.